अब कुछ बात करें मौसम के हवाले से और आपको बताएं कि मुल्क के बेशतर इलाकों में मजीद बारिश और ज़्यादाबारी की पेशगोई की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर समेत बाज़ मकामात पर आज मूसलाधार बारिश का कवी इम्कान मौजूद है। इस्लामाबाद में आज भी बारिश होने का इम्कान मौजूद है। मरी, गलियात, अटक, चकवाल, जेहलम, जड़ावाला, सियालकोट, नारोवाल, साहिवाल, झंग, टोबा, टिकसिंग, ननकाना साहिब, फैसलाबाद, उकाड़ा, खानेवाल और दीगर इलाकों में भी मूसलाधार बारिश होने का इम्कान मौजूद है।